करने जा रहे हैं जोल्टा इलेक्ट्रिक बाइक, आपका अपना चैनल पॉवर बर्ड लवर। आज हम आपको बताएंगे कि जोल्टा इलेक्ट्रिक बाइक के आपको लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। जोल्टा इलेक्ट्रिक बाइक है, मैं इसका रिव्यू पहले ही 3 महीने रखना चाहता था, और मैंने कहा पहले 3 महीने में इसको फुल चेक करने के बाद इसका रिव्यू रखूं, जैसे आपको इसके हर फ्यूचर के बारे में मैं अच्छी तरह से बता सकूं। ये जोल्टा इलेक्ट्रिक बाइक है, इसकी कंपनी पंजाब साइड में है। ये इसके मैं आज आपको टोटल फ्यूचर बताऊंगा कि इसमें कितनी स्पीड ये चलती है, कितनी स्पीड ये चल सकती है और कितनी ये भागती है, कितनी ये सवारी उठा सकती है। ये आप पहले इसका अच्छे से रिव्यू देख लें। ये उसी तरह की मोटरसाइकिल है, सिर्फ इसमें 2-3 चेंजिंग वगैरह की हुई है। अभी मैं आपको इसके किलोमीटर दिखाता हूँ, जो किलोमीटर मैं चला चुका हूँ इसके। ये मैं आपको पहले किलोमीटर दिखा दूँ, क्योंकि मैंने इसको 3 महीने पूरे इसको यूज़ किए, फिर मैं इसका रिव्यू बना रहा हूँ, जैसे आपको मैं इसकी मुकम्मल जानकारी दे सकूं कि ये इसमें क्या खामियां हैं, क्या खूबियां हैं, आपको लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। सबसे पहले हम इसको स्टार्ट करते हैं कि इसकी बैटरी, जो इसमें कंपनी ने बैटरी दी हुई है वो छोटी 20 एम्पेयर की 5 बैटरियां हैं। 5-6 बैटरियां इस डब्बे में लगी हुई हैं। इस डब्बे में बैटरियां हैं, और अपना ये पीछे ये बैक साइड पे ये मोटर है। ये बैटरियां करंट इस मोटर को देती हैं, ये मोटर चलती है सारी। इसकी इंजन ये है मोटर, और इसका जो चार्जिंग का सिस्टम है वो जिस तरह का लैपटॉप का चार्जर होता है उसी तरह का इसका चार्जिंग वाला सिस्टम है। ये आप देख सकते हैं, ये देख लें आप, ये अच्छे से आप देख लें, ये इसका चार्जिंग का सिस्टम है। ये इसकी ये बैक साइड पे मोटर लगी हुई है, ये देख लें। ये इसकी वायर है, ये मोटर की ये वाली वायर है, ये इसके अंदर जा रही है। ये अभी आपको इसको खोल के भी दिखाते हैं कि अंदर इसके क्या क्या चीज़ें लगी हुई है। ये मोटर की तार बिल्कुल ये यहाँ से जा रही है, ये शायद आपको दिखाई दे रही हो, ये तार लगी हुई है। ये मोटर है, ये वाटरप्रूफ मोटर है। पानी में कम से कम आप इतना चला सकते हो इसमें, इतना अगर पानी है तो ये आपकी मोटरसाइकिल को कोई भी मसला नहीं होगा। ये जगह जो नट लगा हुआ है, कंपनी क्लेम करती है कि इतने पानी में ये आराम से चल सकती है। अभी आपको दिखाते हैं कि ये मोटर वर्क कैसे करती है। अभी ये मुकम्मल हमने इसका टूल बॉक्स खोल दिया है, ये आप देख सकते हैं। अभी ये हम आपको इसका पूरा सिस्टम बताते हैं। ये जो डिवाइस लगी हुई है, ये डिवाइस ये भी वाटरप्रूफ है। ये इस गाड़ी के मोटर को ऑपरेट करती है। ये आप देख सकते हैं, जो बैटरी वाली जगह है ये पूरे कनेक्शन है। जब आपकी गाड़ी पंचर वगैरह होगी पीछे से तो ये क्लिप निकलेगा। ये एक तारें जो है पूरी मोटर की तरफ जा रही हैं। ये इसको मोटर को ऑपरेट करता है पूरा ये सिस्टम। और ये जो आप ब्रेकर देख रहे हैं, ये ब्रेकर पूरी गाड़ी को कंट्रोल करता है। अगर आप इसको जैसे ही ऑफ कर दोगे तो गाड़ी बंद हो जाएगी। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे आप ये देखो, ये देख लो गाड़ी ऑन है। अभी आपको दिखाता हूँ, ये हमने ब्रेकर कर दिया ऑफ, ये देख लो, ये गाड़ी बंद हो गई, मुकम्मल करंट इसका ख़त्म हो गया। ये कंपनी बोलती है कि अब जब भी आपको गाड़ी धोनी है आप इस ब्रेकर को लाजमी बंद करना है आपको। अभी ये हम ऑन कर देते हैं ब्रेकर, अभी आपको दिखा दें, ये देख लो, ये करंट भी आ गया, हर चीज़ आ गई। और इसके साइड में एक चीज़ लगी हुई है, वो आपको दिखाना मैं भूल गया, वो ये अंदर वाली साइड लगी हुई है, ये वाली चीज़। ये जो चीज़ है ये आपके पूरे इंडिकेटर, हेडलाइट, हर चीज़ को कंट्रोल करती है। अभी आपको आगे दिखा दें, ये आप क्लोज से देख लो, ये इसकी पूरी वायरिंग है, ये देख लो। ये अभी आपको ये गाड़ी हम स्टार्ट करके बताएंगे। ये स्टार्ट नहीं होती, सिर्फ इसका करंट ऑन होता है, ना इसमें किक है, ना गेयर है, ना साइलेंसर है, कुछ भी नहीं है। पहले आपको थोड़ा इसका इंट्रोडक्शन दे दें। ये जो आप रेड कलर का बटन देख रहे हो, शायद फोकस हो जाए, ये रेड कलर का बटन है, ये इको मोड है। इसको जैसे ही आप बीच में करोगे, नॉर्मल मोड,
और ये फास्ट मोड, ये 3 मोड होते हैं उसमें। और इससे नीचे जो ग्रीन बटन लगा हुआ है ये हार्न का है, और इस तरफ भी वही है। इस तरफ ये नीचे वाला हार्न है, ऊपर वाले तो बटन आपको पता है, हेडलाइट, इंडिकेटर वगैरह, ये वाले बटन है। ऊपर आपको मीटर एक दफ़ा दिखा देते हैं। ये हम चाबी लगाते हैं, अभी आपको आपके सामने इसको चाबी लगाते हैं। ये गाड़ी ऑन हो गई। गाड़ी ऑन होते ही ये लाइटें आ जाएंगी। ये जो लाइटें हैं ये आपको बताती हैं कि ये गाड़ी अभी चार्ज कितनी है। ये आपको बताती है कि आपकी गाड़ी कौन से मोड में है। अभी ये हमारी है फास्ट मोड में, रेड लाइट आ रही है। अभी जैसे ही मैं इसको बीच में लाऊंगा तो ये बीच वाली नॉर्मल मोड वाली आ जाएगी लाइट। अभी जैसे ही हम इसको एक्सीलेटर को घुमाएंगे, इसको इनकी लैंग्वेज में थ्रोटल बोलते हैं। जैसे ही हम इसको प्रेस करेंगे आप देखोगे ये गाड़ी ये चलना स्टार्ट हो गई। ये देखो, ये फुल फास्ट पे चल रही है। ये जैसे ही मैंने छोड़ा ये ऑटोमेटिकली ये बंद हो जाएगी गाड़ी। बाकी इसके तकरीबन सारे फंक्शन उसी गाड़ी की तरह हैं। एक दफ़ा आप आगे से भी देख लो, ये वही चीज़ें, सेम गाड़ी है। और ये तकरीबन वज़न जो उठा लेती है 2 बंदे आराम से किसी भी जगह पे आप ले जा सकते हो। शायद भली वो कच्ची सड़क हो या पक्की सड़क हो। अभी ये हम आए हैं, आप देख सकते हो, ये हैदराबाद दरिया का मंजर है। आप अच्छे से देख लो, ये फुलेली वहाँ है, ये जो वाटर आ रहा है वो वहाँ से ये दरिया से निकल रहा है। अब ये हम दरिया पे आए हैं इसका रिव्यू बनाने के लिए। और ये जो गाड़ी है ये स्पीड जो है, स्पीड अगर आप इसको नॉर्मल मोड पे चलाओगे तो ये तकरीबन 35 स्पीड तक चलेगी। सवारी का कोई इशू नहीं है कि आप 2 जने बैठे हो या 1 जने बैठे हो, स्पीड इसकी यही रहेगी। नॉर्मल पे 35, अगर आप इसको इस पे बीच वाले नॉर्मल पे करोगे, इको पे 35, नॉर्मल पे ये 45 तक जाएगी। और जैसे ही आप इसको बटन दबा के रेड जैसे ही लाइट आ जाएगी ये 55 से 60 स्पीड तक जाएगी टोटल स्पीड ये। बाकी ये मायने नहीं रखते कि आप बंदे कितने बैठे हो, कितने भी बंदे आप बैठ जाओ, कम से कम 2 बंदे इस पे आराम से कैरी कर सकती है। बाकी 2 से अगर आप ज़्यादा बिठाओगे तो ये बैटरी जो है ये ज़्यादा पिएगी। 2 बंदों पे भी ये ज़्यादा पीती है। कंपनी क्लेम करती है कि ये मोटरसाइकिल 80 किलोमीटर चलती है, पर ये मैंने पूरे 3 महीने के तजर्बे से आपको बता रहा हूँ कि ये 80 किलोमीटर नहीं चलती। ये तकरीबन मोटरसाइकिल जो चलती है, अगर हम दोनों भाई इस पे पूरा दिन इस पे सफ़र किया है, तकरीबन इसकी 0 तक बैटरी ख़त्म की है। पूरा इसको चेक किया है, ये 40 किलोमीटर से 45 किलोमीटर डबल में देती है। अगर आप इसको अकेले में चलाओगे ये तकरीबन 60 से 65 किलोमीटर देती है। कंपनी क्लेम करती है कि ये 80 किलोमीटर देती है। 80 किलोमीटर हमने तो पूरा 3 महीने चलाया है, ये कभी भी 80 किलोमीटर हमें नहीं मिला। और ये जो आप देख रहे हो ये क्लच नहीं है, ये इसी तरह ही डाला हुआ है। ये इसका कोई भी फंक्शन नहीं है, सिर्फ ये ब्रेक है। ये अभी हमने आपको इस गाड़ी का पूरा बता दिया, हर चीज़ बता दी। दुआओं में याद रखना, अपने भाई को लाइक, सब्सक्राइब और चैनल को शेयर ज़रूर करें। आपका अपना चैनल पॉवर बर्ड लवर, इसमें अच्छी वीडियो हम रखेंगे। आप देखो, आप हमको सपोर्ट करो, मेहरबानी। खुदा हाफिज़।